moina mucha loche el orbe. Loche el orbe. Conde matrón. Conde matrón. Conde matrón. Conde matrón. পুলিশ মণ্ডল মহিলা মোর্চার তরফ থেকে সাবরুমে যে এতদিন যাবত প্রবলেম হয়ে চলছে বিদ্যুতের, সেই বিদ্যুৎ ঘাটতি পূরণের জন্য আমরা 14 দফা দাবির ভিত্তিতে আজকে মহিলা মোর্চার তরফ থেকে গণডেপুটেশন দিয়েছি। এই ডেপুটেশনে যে 14টা আমাদের দাবি, এই দাবিগুলো তারা বলেছে আগামী 10 তারিখের মধ্যে সেগুলো সলভ করে দেবে, এখন লিখিত আকারে আমাদেরকে সেটা জানিয়ে দেবে এবং আশ্বস্ত করবে। আপনাদের মূল দাবিগুলো কি কি ছিল 14 দাবির মধ্যে? আমাদের মূল দাবিগুলো ছিল ঘন ঘন লোডশেডিং হয়, বিদ্যুৎ পরিষেবা থেকে অনেকভাবে কষ্ট পায় সাধারণ জনগণ, বিল ঠিকমতো হয় না, যে ট্রান্সফরমার সেগুলো ঠিক করা হয় না, যেখানে স্টাফ অত্যন্ত কম, স্টাফের দরুণে মানুষ কষ্ট পায়। যে আমাদের আমাদের সরকার যেভাবে অটল জলধারার মাধ্যমে যেভাবে মানুষকে পরিষেবা দিতে চেয়েছে, বৈদ্যুতিক কানেকশানের অভাবে সেটা আমাদের ব্যাহত হচ্ছে। যেখানে সেচের জল, বৈদ্যুতিক যে পাম্পগুলি সেগুলি চলতে গেলে সেখানে বিদ্যুতের ঘাটতি ওরা পূরণ করছে না, এই ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্ট, তার ভিত্তিতে আমরা আজকের গণডেপুটেশন। আরেকটা যেটা বিলিংয়ের ব্যাপারে আপনাদের কি কোনো বক্তব্য ছিল? হ্যাঁ, বিলিংয়ের ব্যাপারে আমাদের যে আগে দেখা গেছে যখন সরকারি ছিল বিল অনেকটা কম ছিল, কিন্তু লোডশেডিং কম ছিল। এখন আমাদের সরকার বলেছে
যে লোডশেডিং শব্দটা আর নেই, কিন্তু দেখা যাচ্ছে পাঁচ মিনিট দুই ঘন্টা অন্তর বা তিন ঘন্টা অন্তর অন্তর যেভাবে বিদ্যুৎ চলে যাচ্ছে আসার নাম নেই। যেদিন ওরা জঙ্গল পরিষ্কার কিংবা আমাদের লাইনগুলি ঠিক করবে বলেছে সেই দিনে সকাল নয়টা থেকে পাঁচটা অবধি যেভাবে টাইম দেওয়া থাকে, কিন্তু টাইমের পরেও সাতটা আটটা নয়টা বেজে যায়, কিন্তু আমাদের বিদ্যুতের সেখানে পরিষেবা দিতে তারা সক্ষম হয় না। প্রতিদিন কি প্রতিদিন এভাবে বৈদ্যুতিক ঘাটতি চলছে? তো আপনাদের দাবিগুলো আপনারা উপস্থাপন করার পর তাদের তরফ থেকে আপনাদেরকে কি বলা হয়েছে? তাদের তরফ থেকে বলেছে বিলটাও দেখবে, আগামী দশ তারিখের মধ্যে সেই সমস্যাগুলির সমাধান হবে। দশই অক্টোবর? হ্যাঁ, দশই অক্টোবরে ওরা লিখিত হারে আমাদেরকে জানাবে এবং আমাদেরকে আগামীতে দশই অক্টোবরের মধ্যে যদি এই সমস্যার সমাধান না হয় আপনারা আমরা আগামী দিনে আপনাদের আগামী দিনে বৃহত্তর গণ আন্দোলনে আমরা সামিল হব। আপনি কি এখনো কানেকশন পাইছেন না? আপনারা কি এখনো কানেকশন পাইছেন না? আর কি সমস্যা আছে বিদ্যুৎ নিয়ে? কতদিন যাবত এরকম চলতেছে? তিন মাস পনেরো গেলে তো গরমের কষ্ট, ওটা কি বলি, একটা ট্রান্সমিটার নাই, এটা কোনো খোঁজ খবর পাবো না হেরা। মানে বিদ্যুতের কারণেই আপনাদের এখানে জলেরও সমস্যা হইতেছে? হ্যাঁ, এখানে জলের সমস্যা আছে, কারণ জলের সমস্যা আছে, সন্ধ্যা বেলা থাকে না, রাত্রে বেলা থাকে না, দুপুর বেলা থাকে না, এত কিছু লোডশেডিং, এরপরে আমার টাকা না কেন বিল করতে হয়, একদিন যদি বিল দিতে দেরি হয় ফের আবার ফাইন করিব। ইয়ে তো এখন আপনারা কি চান? আমরা এখন চাচ্ছি ঠিক মতো যাতে আগের মতো, কারণ যে জল দেয় মানুষ যাতে ব্যস্ত পারে, আমরা এটা চাই বিল দিতে যাতে আগের মতো সুন্দর করে করে অতিরিক্ত বিল যদি করে তাহলে যে করতে যাবে ফের বিপদ আছে। বিহার ম্যানেজার ফেডকো সাবরুম ইলেকট্রিক্যাল সব ডিভিশন। जो डिपुटेशन में मेमोरेंडम दिए हैं हम लोग को, कुछ मतलब था जैसे कि मीटर बैठाने के लिए कंप्लेन था, और जो पावर ट्रिपिंग जो लोड शेडिंग हो रहा है उसी के ऊपर वो लोग ने मेमोरेंडम हमको दिए थे, तो उसी के ऊपर हमारा काम शुरू हो रहा है। तो वही थी हम पूजा से पहले जो हमारा जो ट्री ट्रिमिंग है सब वो सब ठीक हो जाएगा, और ट्रांसफार्मर का जो सब पेंडिंग है वो सब हम पूजा से पहले करने की कोशिश कर रहे हैं अभी, और मीटर हमारा ऑलरेडी ऑनगोइंग प्रोसेस है, मीटर अभी बैठ रहा है, वो तो ऑनगोइंग है, मीटर तो आता जाता रहता है, वो मीटर भी चल रहा है, अभी ऑलरेडी इंस्टॉल चल रहा है, कंटिन्यू है, और शायद दो तीन महीने के अंदर मीटर सारा इंस्टॉलेशन हो जाएगा सब, ऑलरेडी हम 2000 मीटर ऑलरेडी बैठा चुके हैं। अभी लाइन जो है हम मेन लाइन थोड़ा प्रॉब्लम है, जैसे कि हम तो हमारा एंड में वो नहीं है, 66 का प्रॉब्लम हो रहा है, हम और चलिए बात चल रहा है, हमें कल हमारा मीटिंग भी है ट्रांसमिशन के साथ, एसडीएम के एसडीएम सर के साथ है, उनके एमएलए सर भी रहेंगे, उसी 3 बजे कल मीटिंग है, उसी में ही हम ट्रांसमिशन को बुला है, उसी के ऊपर हम डिस्कशन होगा कि मेन लाइन क्यों ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, उसके ऊपर हम जल्द से जल्द उसको ठीक करेंगे, कोशिश करेंगे, उनसे बात करेंगे। यहाँ पे जो मेन जो उन लोगों का जो डिमांड है उसमें एक है लोड शेडिंग, दूसरा है जो बिलिंग का जो प्रॉब्लम हो रहा है, जो ज़्यादा बिल आ रहा है उसके बारे में क्या बताएंगे? एक्चुअली लोड शेडिंग का कुछ ऐसा कुछ लोड शेडिंग नहीं होता है, जैसे कि हाँ लोड शेडिंग नहीं होता है, जैसे कि हमारा कुछ होता है कि हमारा कुछ लाइन होता है, जैसे कि कुछ लाइन हमारा बगेफ से आता है तब वहाँ लोड शेडिंग नहीं होता। जैसे कि सोच लीजिए लाइन अभी बेलोनिया से आएगा, बेलोनिया से आने के टाइम क्या होता है कि प्रॉपर वोल्टेज जो होता है वो आता नहीं है, इसीलिए ट्रांसमिशन क्या करता है फीडर को
दो दो फीडर करके वो चार्ज करता है, क्योंकि उन लोग के पास पफर जो 66 होता है वो 66 आता नहीं है, तो उन लोग को दो दो वोल्ट मतलब फीडर चार्ज करने के लिए हमको परमिशन दे गए। ये ट्रांसमिशन से उधर से ऑर्डर आता है कि लाइन अभी पूरा फुल फेज में चार्ज मत कीजिए, दो दो फीडर करके चार्ज कीजिए, नहीं तो अदरवाइज हमारा मेन लाइन ट्रिप हो जाएगा। तो ये दिक्कत कब तक सुधारेंगे आप लोग? तो एक्चुअली मैं ये चीज़ बोल रहा हूँ कि जो ट्रांसमिशन होता है हमारे एंड में नहीं है, इसीलिए कल इसका मीटिंग है ट्रांसमिशन डीजीएम के साथ, से वो आएंगे, उनके साथ बैठ के हमारा डिस्कशन होगा कि वो मेन लाइन ठीक करने के लिए उन लोग का क्या क्या स्टेप वो लोग लेंगे। तो इसका मतलब ये है अभी आपको आश्वासन नहीं दे रहे हैं कि आश्वासन हम ये दे सकते हैं कि हमारा जो लेवल में मीटर वे इंस्टॉलेशन भी है, जो हमारा 11 के भी लाइन से ट्रांसफार्मर है, वो हम उनको फुल फेज में आश्वासन करते हैं कि वो सब हम बहुत जल्दी पूजा से पहले ट्रांसफार्मर भी बैठ जाएगा। हमारा जो लाइन है जहाँ पर कुछ पेड़ पौधे जो लग रहा है हो रहा है थोड़ा बहुत हमारे वजह से हमारे में वो सब हो रहा है, कुछ चीज़ें बिल्डिंग में जो कुछ हो रहा है ये सबका प्रॉब्लम नहीं है। जैसे कि सोच लीजिए हमारा कुछ कंज्यूमर का मीटर खराब हो गया, मीटर खराब हो गया मतलब प्रोविजनल बिल होगा, डिफेक्टिव में बिल होगा, डिफेक्टिव कंज्यूमर जब बिल होता है तो हमारा जो मीटर बैठने के बाद हमारा जो मीटर जब बैठ जाता है तो मीटर बैठने के 3-4 महीना हम चेक करते हैं, अगर उसी के ऊपर हम उसको फिर रिवाइज भी करते हैं, ऑलरेडी रिविजन हो रहा है, अगर आगे भी कोई कंज्यूमर कंप्लेन करेगा हम उसको तुरंत रिवाइज करते हैं। कि बहुत सारे कंज्यूमर का ऑलरेडी रिवाइज हो चुका है, इस महीने भी हुआ है, हर महीने हमारा होता है, अगले भी कोई कंज्यूमर का आएगा तो हम उसे रिवाइज करेंगे। हमारा बहुत सारे जगह में हम कैंप भी करेंगे, लोगों का क्या होता है कि कुछ जगह से होता है बंकुल मनुगर से बहुत दूर से लोग नहीं आ पाते, हमारा अभी बात चल रहा है, हम ऑलरेडी ब्लॉक वाइज हम कैंप भी लगाएंगे, उसी कैंप में वो हम माइक अनाउंस करके बोलेंगे बिल को एडजस्ट करेंगे, हाँ एडजस्ट करेंगे, अगर चीज़ का गलती हुआ ऐसे नहीं कि सबका हुआ है, जैसे बिल रिवाइज मतलब जिसका जो मीटर खराब हो गया है, मीटर खराब हो गया तो बिल तो होगा, बिल प्रोसेस तो होगा, मतलब तो क्या होता है कि वो बिल प्रोसेस में जिसको लग रहा है कि ज़्यादा बिल आ रहा है तो हम उनको बिल प्रोसेस में मीटर बैठा के उसको रिवाइज भी करेंगे। 3 महीना उसको चेक करना पड़ेगा कि वो लोग कैसे मतलब कंजप्शन करें, मीटर तो नहीं है प्रोविजनल बिल हो रहा है, मीटर को चेक करना पड़ेगा बैठाने के बाद कि उन लोगों का डाटाबेस में किस हिसाब से बिल हो रहा है, उसी हिसाब से हम उसको रिवाइज करेंगे जो हो गया है, चला नहीं गया है। TCCL अभी भी है, हम TCCL से फ्रेंचाइज लिए है, TCCL हमको बेच नहीं दिया है, अभी भी TCCL है, जो TCCL जो हमको पेमेंट हम TCCL हमको देता है, जो पब्लिक जिसका एरियर है जो हमको पेमेंट करते हैं TCCL, वो पैसा उनको जो एरियर है वो TCCL ले लेता है, इसीलिए TCCL हमको मतलब बेच नहीं दिया है, सेल नहीं किया है, TCCL हमको फ्रेंचाइज दिया है, वो जो पेंडिंग एरिया वो TCCL को ही जा रहे हैं। उस जब क्लोजिंग होता है मंथ क्लोजिंग TCCL उसका जो एरियर होता है हम फाइनल सेटलमेंट होता है वो सेटलमेंट में TCCL उसका एरियर लेता है, TCCL एरिया भी लेता है, TCCL भी हमारा जो अभी कंसेप्शन होता है उसका इनपुट कॉस्ट भी वो ले लेता है हमसे।